चलिए बताइए, भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कहाँ पर स्थित है? आपके लिए कुछ ऑप्शंस भी हैं। ए कानपुर में, बी कोलकाता में, सी पटना में, डी बेंगलुरु में। वीडियो रोक करके कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिएगा। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी कोलकाता में। जी हाँ, कोलकाता में भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर है। अगर ऐसी इंफॉर्मेटिव जानकारी आप शॉर्टकट में चाहते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।